नमस्कार मु डॉक्टर लिप्ता आपन को मेयर के स्वागत करुच्ची। आज टॉपिक होची पैरोक्सिजिमल कफ रे होमियोपैथी मेडिसिन कौन कौन यूज यदि सिंगल पैरोक्सिजिम थिबो आमे कालकाटा कार्ब यूज करि परिबा। यदि डबल पैरोक्सिजिम थिबो ताले मॉक्सल एवं पल्साटिला यूज करि हबो एवं यदि ट्रिपल पैरोक्सिजिम थिबो ताले किप्रोमेट एवं स्टानोमेट यूज करि हबो। किछि मेडिसिन एवं तार पैरोक्सिजिमल कफ रे सिम्पटम जानबा। फर्स्ट मेडिसिन होची हमरो कोकोस्कैक्टी। कोकोस्कैक्टी रे आमे कफ थिबो ड्राई हकिंग कफ हबो इट वेरी टफ टेनासियस विसिड स्पुटम थिबो जोटा डिफिकल्ट टू एक्सपेक्टेड थिबो तेनो कफ होउथिबो जो जाय आपनकर से एक्सपेक्टेड न बाहरिनी कासी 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 लास्ट को टेनासियस स्पुटम टी बाहरी से जाय कफ होउथिबो एवं ता सहित कफ रो एग्रावेशन रहउथिबो केतबळे ना 6 to 7 am सकाळ 6 to 7 रे एग्रावेशन रहउथिबो एवं हम ब्रश करूथिबा दांत घसीबा टाइम रे सेही टाइम रे बेसी कफ कास होउथिबो एटा तार कैरेक्टरिस्टिक्स रहता है जे ब्रशिंग टीथ कचेस कफ। सेकंड मेडिसिन होची हमर कोरालियम रूब्रम। कोरालियम रूब्रम रे ड्राई स्पाज्मोटिक सफोकेटिक कफ होबो जोथरे अटैक्स कजेस वेरी रैपिड कफ व्हिच रन्स इनटू वन अनदर सेति पई याको माइन्यूट गन कफ कहै जाय। कफ सहित आर हेमोप्टिसिस भी थिबो जेतु वायलेंट पैरोक्सिजिम कफ थिबो स्टोम रे ब्लड पडुथिबो एवं इंस्पायर्ड एयर फील्स वेरी कोल्ड तार निश्वास नेला बेले ताको जो एयर टी जाउथिबो सेटा बहुत ठंडा लागुथिबो। तापरे थर्ड मेडिसिन होची हमर किप्रोमेट। किप्रोमेट रे सेमती ड्राई स्पाज्मोटिक कफ थिबो ता सहित कंस्ट्रक्शन ऑफ चेस्ट थिबो चेस्ट जेमती चापी हिला बेले लागुथिबो एग्रावेशन होबो 3 am सकाळ मॉर्निंग 3 am रे होबो मिलुशन तार कष्टटी कमिबो ठंडा पानी पीले कासटी टिके आराम लागुथिबो ता सहित ड्राई स्पाज्मोटिक आस्थमा थिबो अल्टरनेट करूथिबो हमर स्पाज्मोटिक वोमिटिंग सहित एटा तार यूनिक सिम्पटम। तापरे चलंतु जानिबा हमर ड्रोसेरा। ड्रोसेरा रे कोन हबो ना ड्राई इरिटेटिंग हकिंग कफ थिबो ताले पैरोक्सिजिम अटैक करथिबो वेरी रैपिडली वन इनटू अनदर पैरोक्सिजिम होथिबो पेशेंट निश्वास नबाको भी टाइम नथिबो बहुत पैरोक्सिजिमल कफ होथिबो ता सहित वोमिटिंग हुए एवं बड़े बड़े नाकरो एवं पेटरो रक्त मध्य बाहारे। कफ रे एग्रावेशन थिबो हमर मिडनाइट बा लाइंग डाउन रे एग्रावेशन थिबो एवं इदर सेंसेशन थिबो हमर लैरिंग्स रे ताको सेमती सेंसेशन लागुथिबो। एटा रहिला ड्रोसेरा। ड्रोसेरा परे हमें मेडिसिन जानिबा नेक्स्ट ला स्टानोमेट। स्टानोमेट रे सेमती ड्राई कफ थिबो कफ ठी होथिबो इवनिंग रे होथिबो टिल मिडनाइट संध्या आरंभ हे मध्यरात्रि जाय कास लागि रहिथिबो एवं बेसी केतबळे एग्रावेशन होथिबो से कफ ठी ना जेतु लाफिंग रे एग्रावेशन होबो सिंगिंग रे एग्रावेशन होबो एवं टॉकिंग रे एग्रावेशन होबो लाइंग ऑन राइट साइड रे एग्रावेशन होबो तो कफ रे चेस्ट रे बहुत वीकनेस थिबो पेशेंट जमा कथा कहि पाउ नथिबो ये रही